राजस्थान के बड़े क्षेत्र है जहां पर आज तूफानी हवा का दौर जारी रहेगा। दक्षिणी पश्चिमी दिशा से तेज आंधी का अलर्ट जारी हो चुका है। गढ़ा रोड, मिजलाजर, सीव, बाड़मेर, जैसलमेर, रामगढ़, तनोट माता, मोहनगढ़ से लेकर भल्ला, उंडू, बाड़मेर, दोरमीना, बांकासर, सांचौर, भीनमाल, जालोर, सराना, बालोतरा से लेकर शेरगढ़, जोधपुर, ओसिया, सिरोही से लेकर आबू रोड के इलाके, साथ ही साथ उदयपुर से लेकर राजसमंद, देवगढ़ से लेकर आसिफ, भीलवाड़ा, यहाँ पर अधिक रफ्तार से हवा चलेगी। तेज आंधी का अलर्ट जारी किया जाता है। साथ ही जोधपुर, ओसिया, चाडी, मेड़ता, कुचेरा से लेकर भोपालगढ़, ब्यावर, अजमेर, मकराना और सांबा